सहरी का टाइम ख़त्म हो चुका है। ये यादगार लम्हात हैं। अल्लाह ताला हमें ऐसे हज़ारों रमज़ान देखना नसीब करे, खुशियों के साथ, सेहत के साथ। वबिस्सौमी गदिन नवैतु मिन शहरि रमज़ान। और ये है मेरी चाय। इसके अंदर हरी मिर्चें, साबुत धनिया और सौंफ और जवात्री जायफल का पाउडर पीस के मैंने प्याज ब्राउन करके वो पाउडर डाला, अदरक लहसुन डाला। उसके बाद मटर टमाटर डाले हैं और ये दो तीन हरी मिर्चें डाली हैं और इसको भून कर अच्छी तरीके से मैं इसमें पानी ऐड करूँगी, फिर चावल ऐड करूँगी। दूसरी तरफ मेरा है ये कटलेट बना रहे हैं, ये कटलेट हैं। इसके अंदर मैं अभी अंडा और ब्रेड क्रम जो है ना मेरे ये वाले, इसके अंदर मैं टॉपिंग करके उसके बाद मैं फ्राई करूँगी। और उसके बाद में आप देखिएगा कि किस तरीके का, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। ये मैंने अंडे के अंदर इसको करा है और ये मैंने इसको ब्रेड क्रम में करूँगी इस तरीके से अच्छे तरीके से फ्राई को करने के बाद और गैस जो है ना वो कम हो गई है जैसे पूरे रमज़ान हमने देखा। अच्छा, ये करने के बाद और ये बिस्मिल्लाह ये हमने इसमें डाल दिया है। बस इस तरीके से मैं सारे ये बीट करते जाऊंगी और उसमें फ्राई करते जाऊंगी और हल्की आंच पे करना है ताकि वो क्रिस्पी रहें। तेज़ आंच पे जल जाएंगे और कोई फ़ायदा नहीं है। और इधर जो है मेरे मटर चावल बन रहे हैं।
ज़बरदस्त से कटलेट और ये स्पेगेटी है हमारे, फ्रूट चाट, ये शरबत और राइस अभी बन रहे हैं। ज़बरदस्त से हमारे राइस, ये देखें हमारे